तो आज मैं जा रहा हूँ अपने बुआ के लड़के को लेने के लिए रेलवे स्टेशन। रेलवे स्टेशन पहुँचते ही मैं रेलवे स्टेशन के अंदर जाके देखता हूँ कि वो आया नहीं। तो ये निकम्मा आ चुका था। फिर इसे लेकर के मैं अपने घर की ओर आ जाता हूँ। फिर पीछे ग्राउंड में देखता हूँ कि मेरे छोटे भाई मिस्टर इंडियन हैकर बनने की कोशिश कर रहे थे घर पे ही स्विमिंग पूल बना के। तो आज मौसम बारिश का हो रखा है, लगता है बारिश ज़रूर आएगी। फिर मैं स्कूटी उठा के निकल पड़ता हूँ अपनी दुकान की ओर। दुकान पहुंचते ही यहाँ भयंकर बारिश स्टार्ट हो जाती है और ऐसे बारिश में तो कुछ गर्म खाने का मन कर रहा था। तो मैं आ जाता हूँ भैया के पास मंचूरियन खाने के लिए। फिर मैं रात की सब्जी के लिए भिंडी को कट करता हूँ। फिर मैं इससे कुछ फालतू काम कर रहा हूँ। जब तक मैं फालतू काम कर रहा हूँ, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।